कुछ लोग मुझे बोलते हैं कि क्या कुत्ते को बच्चा बच्चा बोलते रहते हो, तुमने उसको पाला हुआ है, रोज खाना खिलाते हो तो तुम्हारी बात तो मानेगा ही ना, इसमें बड़ी बात क्या है। तो उन सबको मैं कुछ आज बताना चाहता हूँ। पता है हमारे बच्चे का दिन का सबसे बेस्ट टाइम क्या होता है? जब हम ऑफिस से घर आते हैं। इनको जिंदगी में बस 10 या 15 साल मिलते हैं और ये बस यही चाहते हैं कि उस 15 साल का हर एक दिन, हर एक पल ये सिर्फ हमारे साथ बिताएं। हमारे पास तो हमारा काम, हमारा परिवार, हमारे दोस्त सब है, लेकिन इनके पास तो सिर्फ और सिर्फ हम हैं। आप किसी इंसान को 3 साल तक खिलाओ, वो 3 दिन आपको याद नहीं रखेगा, और इनको केवल 3 दिन खिलाओ, ये पूरी जिंदगी आपको याद रखेंगे। इनको हमसे कुछ भी नहीं चाहिए, सिर्फ और सिर्फ प्यार चाहिए, और बदले में पता ही हमें क्या क्या देते हैं? अनकंडीशनल लव, लॉयल्टी, अटेंशन। छोड़ो ये सब तो बहुत छोटी बातें हैं, ये अपनी पूरी लाइफ हमें दे देते हैं। इनका दिन हमसे शुरू और हमसे ही खत्म हो जाता है। मैं तो अपनी लाइफ अपने बच्चे लकी के बिना इमेजिन भी नहीं कर सकता। अगर आपको भी कोई ऐसा बोलता है ना कि कुत्ता ही तो है, इतना प्यार क्यों कर रहे हो, तो उसको ये वीडियो जरूर दिखाना और बोलना कुत्ता होगा तुम्हारे लिए, हमारे लिए तो ये हमारा बच्चा है।